नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल में। आज मैं आप सभी को कुछ आयुर्वेदिक घरेलू उपचार बता रहे हैं। सर्दियों का मौसम है, लगभग लोगों को इस समय सर्दी, जुखाम, बुखार, खांसी शुरू हो जाती है। इससे बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी बहुत परेशान होते हैं। इसके लिए बहुत ही अचूक दवा है जो हमारे पास सारी चीज़ें घर में ही मिल जाती हैं। एक पतीले में 1 गिलास 1.5 गिलास के लगभग पानी ले लें और उसे गैस पर रखकर गरम करें। उसमें आधा चम्मच अजवाइन डाल दें, आधा चम्मच पिसी हुई सौंठ, थोड़ी सी पिसी काली मिर्च, 8-10 साफ किए हुए तुलसी के पत्ते, थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी और इस समय मार्केट में कच्ची हल्दी भी मिल जाती है। तो यदि कच्ची हल्दी की सुविधा हो और मिल जाए तो थोड़ी सी कद्दूकस करके, साफ करके कद्दूकस करके उसे भी पानी में डाल के उबाल लें और थोड़ा सा उसमें गुड़ डाल दें, जिससे कड़वापन नहीं लगेगा और बच्चे भी आराम से उसे पी सकते हैं। सारी चीज़ें उसमें डालकर उसको अच्छी तरह से उबालें। जब वो उबलते उबलते आधा रह जाए तब उसे छान कर किसी बर्तन में भर करके बिना फ्रिज के भी हम उसे रख सकते हैं और उसे 3-4 दिन तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्का गुनगुना बच्चों को देना हो तो दिन में 2 बार सुबह शाम दें और बड़े लोग 3 बार भी ले सकते हैं। गुनगुना करके उसे पीने से हम सर्दी, जुखाम, बुखार, खांसी, उसमें हम गिलोय की पत्ती भी डाल सकते हैं। गिलोय बुखार के लिए, सर्दी के लिए बहुत ही लाभकारी है। ये सब चीज़ें हमारे लगभग घर में ही मिल जाती हैं और सीने में जैसे बहुत ही लंबी खांसी हो गई है, जकड़न है, तो ये सारे बलगम को अंदर से निकाल देता है और हम सभी को बहुत ही इसको पीने से आराम मिलता है। तो इसे आप सभी अपनाइए और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि इससे आपको क्या लाभ मिला। टाटा, बाय बाय।